देखो ये बहुत बड़ा मौका दिल्ली वालों ने केजरीवाल साहब को और आम आदमी को दिया कोई इसमें शक नहीं है अब जब उनको इतना मौका मिला हो तो उसमें मैं तो अब हर जगह इलेक्शन में इस बार मोबलाइज करने चाहे हमारे पंजाबी हो चाहे सिख हो चाहे बाकी कॉन्स्टिट्यूंसी में हर जगह गया और कहीं भी आप अगर देख लोगे चार चार तरह रंग का पानी आता है घंटे पहले और दो घंटे बाद और तीन घंटे बाद और तो दिन दो तीन दिन चार दिन का पानी इकट्ठा भर के रखते हैं भी अब चौथे दिन दोबारा पानी की बारी आएगी सांप की और उसके बाद कोई खंबा देख लो जिसपे केजरीवाल साहब चढ़े थे ना एक बार खंबे पे वो खंबों पे आप दिल्ली हजारों एक खम्बे पे हजारों तरह की तारे हैं जो उस पे झूठ रही होती है ये नहीं पता आगे नीचे आदमी जा रहा है कोई थ्री व्हीलर पे कोई रिक्शा पे कोई पैदल कोई स्कूटर पे कोई तार कब सिर पे लग जाए तो भगवान को प्यारा हो जाए और कहीं भी कोई अंडर ब्रिज है ब्रिज है किसी का कोई हाल नहीं सीधे स्कूटर गाड़ियां कोई प्रबंध ही नहीं है नीचे आ रही हैं और दूसरी बात जो बड़ी दिक्कत थी जैसे हर देश के कोने कोने में नरेंद्र मोदी जी के सरकार डेवलपमेंट कर रही है ये आदमी उस डेवलपमेंट को रोक के बैठा था ऑपोजिशन सी चीफ मिनिस्टर और भी होते हैं पर इस जो आज तीसरी ताकत बनने जा रही है दुनिया की उसकी कैपिटल अगर ये पॉलिटिक्स हो आप कवर करते रहे हो सारी पॉलिटिक्स सारी पार्टियों लड़ किस बात कह रही थी जुगियों के ऊपर भी जुग्गी को ऐसे कर देंगे जुग्गी को ऐसे कर देंगे अगर नेशनल कैपिटल में एक लड़ाई झुगियों की हो तो आप अंदाजा लगा लिए किस किस स्थिति में दिल्ली था तो वो बदलाव जो इस बार लोगों ने फैसला किया और ये बदलाव ये नहीं है कोई हर जाट ने हर पंजाबी ने हर सिख ने हर परवानचली ने हर ने बहुत जबरदस्त वोटिंग जो है की है